भी अपने मैसेंजर पर रिंगटोन लगाना चाहते हो तो आप भी लगा सकते हो मैसेंजर के मैसेज पर रिंगटोन, क्योंकि मैसेंजर पे जब मैसेज आते हैं तो हमें पता ही नहीं चलता कौन सा मैसेज कब आ गया, डेटा कब खत्म हुआ, कौन से बैंक में कितने पैसे आए, ये सारे मैसेज मैसेंजर पे ही आते हैं। तो आपको मैसेंजर का मैसेज सबसे अलग रखना है, तो उस पर अलग से रिंगटोन भी तो लगानी है। अलग से रिंगटोन कैसे लगाना है वही चीज़ पे आज हम बात करेंगे। तो चलते हैं फोन की स्क्रीन पर, आ जाना अपने मैसेंजर पर। जैसे कि हम मैसेंजर को ओपन करेंगे आपके पास भी कुछ ऐसा ही इंटरफेस आएगा जैसा हमारे में आया है। देन आपको यहाँ पे ऊपर आपको क्लिक करना है अपनी प्रोफाइल के लोगो पर। देन प्रोफाइल के लोगो पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे एक ऑप्शन मिलेगा मैसेज सेटिंग का। देन यहाँ पे आपको मैसेज सेटिंग पे क्लिक कर देना है। ओके, जैसे ही मैसेज सेटिंग पे क्लिक करेंगे आपको यहाँ पे नोटिफिकेशन का ऑप्शन मिल जाएगा, नोटिफिकेशन पे क्लिक कर देना है। देन जैसे ही नोटिफिकेशन पे क्लिक करेंगे आपको यहाँ पे घंटी वगैरह का ऑप्शन मिलेगा, यहाँ पे इनकमिंग मैसेज का ऑप्शन मिलेगा, काफी सारे यहाँ पे मैसेज का ऑप्शन मिल जाएगा। आपको उसी घंटी पर क्लिक करना है। देन यहाँ पे साउंड पे क्लिक करके आपको जो भी आपको साउंड लगाना है वो आप यहाँ से लगा सकते